नमस्कार, आप देख रहे हैं जेके चैनल और मैं हूं आपके साथ संदीप कौर। और इस वक्त जो अपडेट निकलकर सामने आ रही है वो कश्मीर से है, जहां पर लगातार यही बातें सामने आ रही थी कि एक मिलिटेंट अटैक जो है वहां पर हुआ है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। वहां पर किसी भी प्रकार का मिलिटेंट अटैक जो है वो नहीं हुआ है। वहां पर एक मिस फायर हुआ है, जो कि मिस फायर जो है पीएसओ की तरफ से हुआ है। आपको पूरी जानकारी मैं दे दूँ, ये जानकारी जो है एसएसपी कुपवाड़ा की तरफ से भी जो स्टेटमेंट है वो जारी हो चुकी है, जिस पर उन्होंने साफ तौर पर बता दिया कि मिस फायर हुआ जो कि पीएसओ की तरफ से हुआ। उसके बाद जो है जो बाकी पीएसओ हैं उन्होंने देखा कि आखिरकार ये क्या हो रहा है, और उन्हें लगा कि शायद यहाँ पर कोई हमला हुआ है, जिसके चलते अपने बचाव के लिए उन्होंने फिर फायर निकाले। उसके बाद ही एक बुलेट इंजरी जो है वो हुई है, और बुलेट इंजरी में बीजेपी के वर्कर को जो एक बुलेट इंजरी लग गई है। वहीं पर आपको बता दूं, जो वो बीजेपी के वर्कर हैं उसकी जानकारी मैं आपको बता दूं, वो बीजेपी के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट कुपवाड़ा के मोहम्मद शफ़ी मीर के बेटे हैं। उन्हें जो है एक बुलेट इंजरी हुई है जो कि बाजू पे लगी है, जिनका नाम जो है इशफाक अहमद मीर है। फ़िलहाल उनकी कंडीशन की अगर हम बात करें तो ये बताया जा रहा है कि फ़िलहाल उनकी कंडीशन जो है वो बिल्कुल ठीक है, अब वो स्टेबल है। वहीं पर अगर बीजेपी के स्पोक्स पर्सन अल्ताफ़ ठाकुर की बात करें तो उन्होंने भी ये जानकारी दे दी है कि फ़िलहाल जिन्हें बुलेट इंजरी लगी है, यानी कि इशफाक अहमद मीर, वो फ़िलहाल उनकी कंडीशन जो है वो ठीक बताई जा रही है। वहीं पर आपको ये भी बता दें कि ये किसी भी प्रकार का कोई अटैक नहीं है, सिर्फ इसमें बुलेट इंजरी जो है ये हुई है। बहुत अफवाह जो है ये फैलती हुई यहाँ पर नज़र आ रही थी कि एक अटैक जो हो चुका है, जो कि बीजेपी के वर्कर को जो है गोली लग गई है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। यहाँ पर ये सिर्फ एक मिस फायर हुआ है, जो कि पीएसओ की तरफ से मिस फायर हुआ, और वो मिस फायर में बाकी पीएसओ को लगा कि शायद कोई हमला हुआ है, जिसके चलते उन्होंने अपने बचाव में फायर जो है वो छोड़े। उसके बाद जो है बीजेपी के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट कुपवाड़ा मोहम्मद शफ़ी मीर के बेटे को जो है गोली लगी है, जिनका नाम इशफाक अहमद मीर है। वो उन्हें गोली नहीं लगी है, वो इंजर्ड हुए हैं, जिन्हें बाजू में एक मिस फायर जो है वो हुआ है और बुलेट इंजरी उन्हें हुई है, जिसके चलते अब उन्हें जल्द से जल्द जो है हॉस्पिटल एडमिट करवाया गया। फ़िलहाल उनकी कंडीशन जो है बिल्कुल स्टेबल बताई जा रही है। वहीं पर आपको बता दूं कि जिस वक्त ये हादसा हुआ, इस वक्त वो राशन बांट रहे थे, जिसके चलते ये हादसा जो है वो हुआ, और इसके चलते अब अपडेट ये निकल कर सामने आ रही है कि ये इनकी कंडीशन जो है वो बिल्कुल ठीक है। वहीं पर आपको ये भी बता दूं कि फ़िलहाल जो अपडेट निकल कर सामने आ रही है वो मैंने आपके साथ साझा किया। तो इस तरह की कोई भी वहाँ पर मिलिटेंट अटैक जो है वो नहीं हुआ है, सिर्फ एक मिसफायर हुआ है जो कि पीएसओ की तरफ से हुआ है, और उसके चलते जो है लगा कि शायद हो सकता है कि कोई हमला हुआ, जिसके बाद ही वहाँ पर बाकी पीएसओ ने भी फायर छोड़ा अपने बचाव के लिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आए दिन वहाँ पर अटैक जो है वो देखने को मिल रहे हैं। और वहीं पर मिलिटेंट अटैक की बात करें तो अब मिलिटेंट जो है वो बुखलाते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि अब उन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं अब लोगों को डराने की बहुत ज़्यादा कोशिश की जा रही है, क्योंकि वो चीज़ कहीं ना कहीं ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है। इस बीच अब वो भुखला गए हैं, जिसके चलते वहाँ पर भी आए दिन अटैक हो रहे हैं, और उसी के चलते लगा उन्हें कि हो सकता है यहाँ पर हमारे पर कोई हमला हुआ है, जिसके बचाव में वहाँ पर फायर जो है छोड़े गए। उसके चलते जो है एक बुलेट इंजरी जो है वो हुई है। तो चलिए, आप तक ये पूरी इन्फॉर्मेशन पहुंचानी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी थी, क्योंकि यही अफवाह फैलती हुई नज़र आ रही थी कि एक मिलिटेंट अटैक जो है वो हो चुका है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। इसी के साथ अब मुझे दीजिएगा इजाज़त। नमस्कार।